सो गाइस वेलकम टू माय चैनल। मैसेज आना स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मेरे भाई का एक कमेंट आ रहा था कि भाई ये जो NS 125 है ना, इसके इंजन से ना बहुत ज़्यादा नॉइज़ आता है। ठीक है, तो भाई उसको मैं क्लियर करने वाला हूँ। तो भाई वीडियो में तक बने रहना। चैनल पर नहीं हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब कर देना। तो भाई अब मैं बताता हूँ भाई मेरी गाड़ी में कुछ ऐसा दिक्कत है कि नहीं। तो मैं पहले बता दूँ कि भाई मेरा दोस्त था एक, उसने NS लिया था। इसके पहले वाली मतलब पुरानी वाली मॉडल थी। ठीक, तो भाई उसमें लिटरली बता रहा हूँ, मैंने खुद नोटिस किया था कि भाई उसके इंजन से साउंड की प्रॉब्लम थे। वो मुझे खुद खुद ब खुद बता रहा था। तो भाई मैं भी कंफ्यूज था कि भाई मुझे ये लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए। तो भाई मेरे को लगभग लिए 8 महीने हो गए। लगभग दिवाली में मैंने लिया था, तो आप हिसाब किताब लगा लो कि मेरे को कितना टाइम हुआ रहेगा। तो भाई अब मैं बताता हूँ मुझे गाड़ी में कुछ ऐसा दिक्कत फील हुआ कि नहीं। तो भाई देखो, पहले आपको इसकी आवाज़ सुनाता हूँ, फिर आपको बताता हूँ भाई कि मुझे कोई दिक्कत फील हुआ कि नहीं हुआ। पहले आप आवाज़ सुनो। आप आवाज़ सुन के ना पता चल जाएगा आपको कि भाई दिक्कत है भी या नहीं है। ये देखो, ये देखो, इसका नॉर्मल आवाज़ है। इसका नॉर्मल आवाज़ है। ठीक है, अब मैं रेप करता हूँ। अब रेप करूँगा तो इसका आवाज़ देखना। ठीक, सो भाई आवाज़ तो सुन लिए। ठीक, अब मैं बताता हूँ भाई मुझे ऐसा दिक्कत कुछ फील हुआ कि नहीं। तो देखो भाई, कंफ्यूज मैं भी था, लेकिन भाई जो ये वाली पल्सर है CBS और ABS वाली मॉडल, ठीक है, तो भाई इस गाड़ी में ना कोई दिक्कत नहीं आ रहा है जैसे मुझे फील हुआ ना। भाई लिटरली बता रहा हूँ, गाड़ी चलाओगे ना भाई, लिटरली मतलब कहीं पे भी आपको ना ऐसा कुछ वाइब्रेशन या फिर कुछ भी फील नहीं होगा। इतना गाड़ी स्मूथ चलती है ना भाई। कम से कम अगर कंटिन्यू आप 80-90 किलोमीटर भी चलाओगे, भाई ऐसा आपको फील नहीं होगा कि हाँ भाई आपकी गाड़ी से कुछ आवाज़ आ रहा है। अगर गर्मी में चलाओगे तो भाई लिटरली बता रहा हूँ, थोड़ा हीटिंग इशू फेस करना पड़ेगा, क्योंकि भाई देखो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो गया अभी। गर्मी होता है तो भाई लिटरली बता रहा हूँ, यहाँ पे हीटिंग इशू फेस करने मिलता है, मतलब पैर पे ऐसा गर्म गर्म लगता है। लेकिन अभी बारिश हो रहा है, बारिश में चलाओगे ना, कितना भी चला लो भाई, हीटिंग का ऐसा कुछ दिक्कत नहीं आने वाला। और भाई गाड़ी में जो सब बोल रहे ना एकदम का दिक्कत आता है भाई, प्रॉब्लम नॉइस का। भाई मेरे को लगभग लिए हो गए 8-9 महीने, अब तक मुझे ऐसा कुछ दिक्कत फील नहीं हुआ। ठीक है, और भाई गाड़ी का मतलब साउंड है या फिर स्मूथनेस है ना भाई, एकदम परफेक्ट है। मतलब मैं बोल रहा हूँ ना, एक दिन मेरा मतलब दोस्त लेके गया था गाड़ी, वो नेवी से आया था, तो वो गाड़ी चलाया भाई। आने के बाद उसका बस मुंह से यही निकल रहा था कि भाई गाड़ी क्या मक्खन चल रही है, क्या स्मूथ चल रही है, बवाल चल लिया है तूने। तो भाई ऐसा सुन के ना अच्छा लगता है। तो भाई ये अफवाह फैलाना बंद कर दो कि हाँ भाई मतलब इसके इंजन से आवाज़ आता है ऐसा वैसा। भाई जब तक आप खुद ब खुद उसको लोगे नहीं, उसको चलाओगे नहीं, एक्सपीरियंस नहीं करोगे ना, तब तक आप कुछ भी नहीं समझेगा। तो भाई इसके लिए बोलता हूँ, आप जाओ शोरूम में एक बार चलाओ गाड़ी। जब तक चलाओगे ना तब तक आपको समझेगा नहीं कि भाई गाड़ी में क्या दिक्कत है क्या दिक्कत नहीं है। मुझे ऐसा कुछ दिक्कत फील मतलब नहीं हुआ या फेस करना नहीं पड़ा भाई, और मैं चाहूँगा भी नहीं कि मुझे फेस करना पड़े। तो भाई उस हिसाब से मैं गाड़ी को रखता हूँ। भाई जैसे आप चलाओगे उस हिसाब से आपकी गाड़ी रहेगी। अगर गंदा चलाओगे तो गंदे तरीके से ही रहने वाली है। अगर आप 125 cc को सोचोगे मैं 150 बना दूँ, तो भाई वो तो बनने से रहा, तो भाई गाड़ी आपको खर्चा ही देने वाली है। तो भाई दिक्कत होगा ही, समझ जाओ, मतलब समझ जाओ मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। आप 125 लोग ले लेते फिर ऐसा रेफ करते हैं ना, मतलब भगाते ऐसे जैसे कि भाई वो है उस है। भाई वो करोगे तो भाई आपकी गाड़ी दिक्कत देने वाली है, प्रॉब्लम आएंगे इंजन में। वो मैं आपको सामने से बोल रहा हूँ। लेकिन भाई इसको इसके हिसाब से चलाओगे ना, इसकी पावर के हिसाब से, तो भाई आपको ऐसा कुछ दिक्कत फेस करना नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो होप सो आपको कन्फ्यूजन क्लियर हुआ रहेगा। तो भाई मैं ये बोल रहा हूँ भाई, गाड़ी में ऐसा मुझे कुछ दिक्कत फील नहीं हुआ। जो मुझे हुआ मैंने आपको बताया, इसके लिए बोलता भाई मेरा पूरा वीडियो को चेकआउट जरूर कर लो, आपको पूरा कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएगा। तो भाई बस अब मैं राइडिंग रिव्यू नहीं डाल पा रहा हूँ क्योंकि भाई मेरे पास कैमरा नहीं है। बस उसका जुगाड़ कर रहा हूँ, अगर हो गया तो भाई कोई दिक्कत ही नहीं है, नहीं तो भाई कुछ टाइम तक ऐसे ही काम चलाना पड़ेगा। तो टेंशन नहीं लो भाई, गाड़ी में कुछ दिक्कत है नहीं ऐसा। अब जो होगा दिक्कत वो मैं बताऊंगा, पहले मैं सेकंड सर्विस करा लूँ, उसके बाद देखेंगे भाई क्या प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है क्या नहीं करना पड़ रहा है। तो अभी सब कुछ ठीक ठाक है, एवरेज भी सब ठीक ठाक दे रहा है मेरे को, 45 की 50 के आसपास में एवरेज मिल जा रहा है मेरे को, उसका दिक्कत नहीं है। तो होप्स भाई कन्फ्यूजन क्लियर हुआ रहेगा। भाई मुझे ऐसा कुछ दिक्कत फील करने नहीं हुआ, ना फेस करना पड़ा, और मेरे को लगभग 8-9 महीने हो गए लिए। तो इतने भाई पता चलता है गाड़ी में क्या दिक्कत है क्या दिक्कत नहीं है, पर मुझे ऐसा कुछ दिक्कत फील नहीं हुआ। तो भाई आपको बताना, अगर आपको दिक्कत ऐसा कुछ फील होता रहेगा तो आप कमेंट बताओ, तो भाई देखते क्या करना है क्या नहीं करना है। तो बताना वीडियो कैसा था कैसा नहीं। सो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे नहीं बाय। और बताना आपको वीडियो में क्या चाहिए क्या नहीं, ट्राई करूँगा कि उसको मैं सॉल्व कर दूँ। ठीक है, बाय बाय।